मैं तो बॉडी शॉडी देख के ही मर गई सी, थोड़ा अड़ब भी लग गया था, डर गई सी। हाँ मैं तो बॉडी शॉडी देख के ही मर गई सी, थोड़ा अड़ब भी लग गया था, डर गई सी। दसो हुण टाला किवें लावां मैं, मेरी कोई चलदी ना पेशी है। घोड़े उत्ते जाना कहंदा डेट ते, मेरे वाला जट बाड़ा देसी है। घोड़े उत्ते जाना कहंदा डेट ते, मेरे वाला जट बाड़ा देसी है। मोटे च रफल पाके गेड़ी लाने आ जावे, कुड़ियां दी टोली सच्ची डर जांदी है। अथे राजा रोब लाइक जीवना मोड़ जट, रूह वेख गब्बरू नू ठर जांदी है। बाला फैन कुड़ते ब्लैक दा, बाला फैन कुड़ते ब्लैक दा, उत्तों लई फिर चिट्टी खेसी है। घोड़े उत्ते जाना कहंदा डेट ते, मेरे वाला जट बाड़ा देसी है। घोड़े उत्ते जाना कहंदा डेट ते, मेरे वाला जट बाड़ा देसी है। मैं सोचदी सलून महेशमती का वंशज हो, जिसे कहते हैं बाहुबली। तो हमारा स्केट स्कूटर इस तरह ही दिखेगा। तो चलिए स्केट स्कूटर को निकाल के अटैच करते हैं। तो अभी हमारा बाहुबली अपने महल से निकलने जा रहे हैं। हमारा स्कूटर निकल चुका है और इस तरह दिख रहा है निकलने के बाद। चलिए अभी उसको अटैच करते हैं हमारे स्केट स्कूटर को। लेट्स स्टार्ट। अभी हमारा बाहुबली का पैर है ये। अभी बाहुबली खड़ा हो चुका है। अभी उसका गला लगाया जा रहा है। अभी तो हमारा बाहुबली का गला लग चुका है। अभी उस गला को अच्छा से फिट कर देते हैं। अभी वो नॉट को खोल रहे हैं हम, उसके बाद उसको लगा लेंगे। पहले आपको वो होल्स में घुसा के लगाना होता है। पहले आप इसको प्रेस कर लीजिएगा, उसके बाद ये नट्स को और एक बार लगा दीजिएगा। तो अभी उसको ऐसे लगा दीजिएगा ताकि वो टाइट हो जाए। उसके बाद यहाँ पर बोतल में लगाने के लिए भी स्टैंड है। हमारा ये बोतल बाहुबली का तलवार जैसे काम करेगा। और ये हमारा बाहुबली का हाथ और पैर। तो अभी हम नीचे जो प्रोसेस किए थे यहाँ पर भी वही प्रोसेस करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए मैं इसको काट। तो हमारा ये हैंडल भी लग चुका है। हम इस हैंडल को एडजस्ट भी कर सकते हैं हमारे हाइट के हिसाब से। ये हमारा बैल है। और ये हमारा ब्रेक है, इसको ऐसे यूज कर सकते हैं।
यहाँ पर हमारा स्टैंड भी है इस तरह का। तो चलिए हम अभी इसको रोड में चला के आपको दिखाते हैं और बोलते हैं कि ये कैसा है। और इसका प्राइस के बारे में बोलूँ तो मैं अमेज़न में इसको ख़रीदा और इसका प्राइस है 800। मैं तो बॉडी शॉडी देख के ही मर गई सी, थोड़ा अड़ब भी लग गया था, डर गई सी। हाँ मैं तो बॉडी शॉडी देख के ही मर गई सी, थोड़ा अड़ब भी लग गया था, डर गई सी। तो सोहने